जाए, छटनी अच्छा। करके माल मिल जाए। तो अगर सर उसमें से भी उसको 50 में से भी समझ में नहीं आता 2-5, तो वो भी हम निखार देते, क्योंकि फार्मिंग माल जैसे फार्म स्टार्ट करता है बंदा तो अपने प्रॉफिट के लिए करता है। अच्छा, तो इसमें फार्मिंग के माल में तो सर वो वहां ले जाते हैं, माल वगैरह मर जाता है, नहीं वैक्सीन नहीं सर, लेते अपना रहते। जो माल जाता है वो पूरा वैक्सीनेशन कंप्लीट जाता है। कौन सी पीपीआर वैक्सीन लगाते एफएमडी, हैं आप? पीपीआर एफएमडी सबसे मेन घातक बीमारी यही होती है भाई। अच्छा। तो ये इनका वैक्सीनेशन हम करके देते हैं, सामने वाले बंदे के ऊपर है। अगर वो अच्छा। करवाना चाहे तो उसको हम एडवाइस करते हैं। अगर अच्छा, वो अगर बोलता है कि मैं अपने फार्म पे ले जाके कर लूंगा तो हमें कोई समस्या नहीं है।